students. Today we are going to learn the classification. As we know that terms are going to be different in this particular non-trading concern. So we need to acquaint with the new words, new terms and the meaning of every term. The broad classification of various expenses and income. Let us see first that and then we will understand which are the example in that particular term. The very first broad classification is that capital income. In the first chapter of our accountancy, we have learned capital income, capital expense, revenue income, revenue expense. The same over here. Capital income. The income which is not regular. The income which you receive once upon a time. The income which is you are getting as a gift or a benefit hardly by donated somebody some amount as a legacy. The income which you can say that annual subscription paid for the lifetime. So any amount which you have received once a while. Sale of asset you can say once a while. You are not selling asset every day. So once a while. The income which you receive, that is to be considered as a capital income for the non-trading concern. Now, all the capital income you are going to show on the liability side of balance sheet. Because we have to set our equation, that is C plus L is equal to A. We have the capital fund instead of a C, L, and then the all our assets, A. So, equation as per double entry system remain the same. So, which can be your capital income? The very first word, that is the legacy. What the legacy means? Legacy means after the death of a person, according to his wish, if he has returned that so and so amount to be given to so and so charitable trust, then because of his death and his declaration, whatever amount you are receiving is a legacy. Life membership fees, normally member pay the fees annual, but somebody said, I don't want every month, every year payment, let me pay for the whole life. So that goes to the capital income. Life subscription in the same manner. Life membership fees means to be a member and subscription means to use the facilities of that particular activity conducted. So that is two different things. Membership is different, subscription is different. But that subscription also paid for the whole life. Donation for a specific purpose, for the operation theater, donation you have received, for the development of library, donation you have received, for the making the swimming pool, donation is received, means some special reason. You cannot use that money other than the reason. Now donation. Generally, donation to be considered as a revenue income, but when it is specifically mentioned that treat it as a capital, then we are going to write in a capital income. Same with the charity. Somebody gives you money of charity, sale of asset, when you are selling asset and getting funds, capital fund, that is the main fund, what is accumulated by the charitable trust. Loan borrowed, again for the long-term period you borrow the loan. Entrance fees. Now, entrance fees is normally a revenue income. But when it is specifically mentioned that 50% of entrance fees to be capitalized, then follow it and write over here. Price, trust fund. You are a sports running institution, sports events you do conduct, matches you do conduct. So, the prize trust fund you have made. Any fund is a capital nature income. Trust, then the match fund, you have maintained the fund money for the particularly match purpose. So, here specific purpose is mentioned and for that whatever fund is generated. So, this all are you can say as a capital income. All capital income you have to write or show on the liability side of balance sheet. Now second, revenue income. Revenue means money. To survive, you need regular income. To survive, you need regular funds
फ्लो कमिंग इन द इंस्टीट्यूशन. अगर फंड्स आते रहेंगे तभी तो अपनी एक्टिविटी चलेगी, वरना चलना मुश्किल होगा. सो रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम भी चाहिए. कैपिटल तो कभी कभार, हमें रेगुलर जाना है, हमें रेगुलर एक्सपेंस इनकर करना है तो उसके लिए इनकम चाहिए. सो रेवेन्यू इनकम मीन्स योर रूटीन रेगुलर इनकम फ्लो ऑफ द इनकम विच यू आर गेटिंग. सो द एग्जाम्पल ऑफ द रेवेन्यू इनकम्स आर एंड ऑल दिस रेवेन्यू इनकम वेर यू आर गोइंग टू रिकॉर्ड, यू आर गोइंग टू शो ऑन द इनकम साइड ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. सी डियर स्टूडेंट्स, यू हैव टू रिमेंबर, लाइक हम फाइनल अकाउंट में सीखे थे ना, ये ट्रेडिंग में जाएगा, ये P&L में जाएगा, ये बैलेंस शीट में जाएगा, यही चीज यहाँ पे है. कहाँ जाएगी? यहाँ पे सिर्फ नाम अलग है. तो रेवेन्यू इनकम जितनी भी है वो आपके इनकम और एक्सपेंडिचर अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाएगी, क्योंकि वो इनकम है. क्लियर? एनुअल सब्सक्रिप्शन ऑफ द मेंबर, मेंबर्स के पास आप हर साल सब्सक्रिप्शन लोगे टू एंजॉय द फैसिलिटीज. एंट्रेंस फीस एज पर द इंस्ट्रक्शन. एंट्रेंस फीस नॉर्मली हम रूटीन में रेवेन्यू गिनते हैं, पर अगर उसमें से बोला है कि 50% टू बी कैपिटलाइज, तो 50 को रेवेन्यू गिनो, 50 को आप बैलेंस शीट में लेके जाओ. रेंट रिसीव्ड, अभी रेंट आपका ग्राउंड का हो सकता है, रेंट आपका हॉल का हो सकता है, रेंट आपका लॉकर का हो सकता है, कोई भी रेंट इनकम है तो रेंट रिसीव्ड. ग्राउंड रेंट, लॉकर रेंट, हॉल रेंट ऑल. इंटरेस्ट ऑन द इन्वेस्टमेंट एंड द बैंक इंटरेस्ट. आपके पास FDs तो होंगी, जो कुछ फंड है घर वहां पे तो स्पोर्ट्स क्लब में तो रखोगे नहीं, आपने उसे इन्वेस्ट किया है, उसके ऊपर इंटरेस्ट आएगा. प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ एसेट, यूज्ड एसेट है तो उसके ऊपर अगर बुक वैल्यू से कुछ ज्यादा मिला, दैट इज व्हाट योर प्रॉफिट टू बी ट्रीटेड. सेल ऑफ द ओल्ड न्यूज़पेपर, इनकम ऑफ द कैंटीन, आप वहां पे कैंटीन रन कर रहे हो तो कैंटीन से आपको जो भी मुनाफा होगा लोग खरीदेंगे और आपके पास पैसा आएगा. गवर्नमेंट ग्रांट एंड सब्सिडी, वेरी इंपॉर्टेंट. गवर्नमेंट चाहती है कि आपका इंस्टीट्यूशन चले तो इसके लिए आपको ग्रांट मिलेगी. देन एंटरटेनमेंट प्रोग्राम, टू रन द इंस्टीट्यूशन यू आर गोइंग टू कैरी सो मैनी प्रोग्राम्स, तो उसका प्रोग्राम जो होगा उसकी आप जो भी इनकम लोगे वो होगी. सेल ऑफ द ओल्ड स्पोर्ट्स इक्विपमेंट आपके पास. सेल ऑफ द ड्रामा टिकट्स, आप ड्रामा टिकट्स करोगे, आप कवि सम्मेलन करोगे, आप डांस प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करोगे, अलग अलग तरीके की एक्टिविटीज करोगे, तभी जाके लोग आएंगे, तभी जाके आपकी ट्रस्ट चलेगी. तो इसके लिए जो भी कोई इनकम होती है वो आपको रेवेन्यू में गिननी है. सो ऑल दिस रेवेन्यू इनकम आर टू बी शोन ऑन द इनकम साइड ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. नेक्स्ट इज कैपिटल एक्सपेंस. हमारी बैलेंस शीट के दो साइड्स है, एक लायबिलिटी साइड जो हमने देख लिया कैपिटल इनकम से, अभी एसेट साइड. एसेट साइड बनेगा कैसे? जब तक आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे तब तक आपकी एसेट्स नहीं बन सकती. तो उसको बनाने के लिए यू हैव टू डू द कैपिटल एक्सपेंस. सो ऑल द कैपिटल एक्सपेंस आर टू बी शोन ऑन एसेट साइड ऑफ बैलेंस शीट. कैसे कैसे चीज होंगे? तो परचेज ऑफ एसेट्स होंगी, परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट होगा, एक्सपेंसेस फॉर द स्पेसिफिक पर्पस. बिलियर्ड टेबल खरीदना है या तो आपको ऑपरेशन थिएटर में इक्विपमेंट्स लेना है, वो स्पेशल अगर आप कुछ भी पर्पस का काम करते हो. परचेज ऑफ अ बुक फॉर द लाइब्रेरी, परचेज ऑफ द एक्सरे मशीन फॉर योर रिक्वायरमेंट्स, एक्सपेंस ऑफ द स्विमिंग पूल यू मे क्रिएट, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन एक्सपेंस. ओके, इलेक्ट्रिसिटी बिल जो आता है वो रेवेन्यू में जाता है, पर जो फिटिंग्स होती है उसका, फिटिंग्स और कनेक्शन की जो एक्सपेंस है वो कैपिटल में जाएगी. एक्सपेंस टू इंक्रीज द एफिशिएंसी ऑफ एसेट, एसेट को अच्छी तरह से यूज करने के लिए हम जो कुछ एक्स्ट्रा करेंगे. कलर एक्सपेंस फॉर द न्यू बिल्डिंग, नई बिल्डिंग खरीदी, नई बिल्डिंग को आपको कलरिंग करना है प्रॉपरली बिफोर द यूज यू आर मेंटेनिंग. सो वॉट एवर एक्सपेंस you are incurring will come. Investment of the price trust fund. Price का trust आपने जो fund बनाया है उसका investment करोगे तो वो investment आपको asset side दिखा दे. So all this capital expense to be shown on the asset side of balance sheet. अभी revenue expense.
जिस तरह से रूटीन इनकम चाहिए उसी तरह से हमें रूटीन एक्सपेंस भी करने पड़ेंगे, वरना हमारी इंस्टीट्यूशन कैसे चलेगी। हमें रूटीन में रेंट देना है, सैलरी देनी है, हमें उस तरह के मेंटेनेंस एक्सपेंसेस करने हैं जिससे कि स्पोर्ट्स क्लब चले, हमें छोटी छोटी चीजों के लिए जो स्पेंड करना है वो। सो रेवेन्यू एक्सपेंसेस, ऑल दिस रेवेन्यू एक्सपेंसेस यू आर गोइंग टू शो ऑन द एक्सपेंस साइड ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। कैसे एक्सपेंस हो सकते हैं? रेंट एंड टैक्सेस होंगे, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस होगा, रिपेयरिंग एक्सपेंस होगा, पोस्टेज स्टेशनरी प्रिंटिंग एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस होगा, ग्राउंड मेंटेनेंस। ध्यान में रखिए मेंटेनेंस एक्सपेंस की यहाँ बात हो रही है। एक्सपेंस ऑफ अ प्रोग्राम, अगर प्रोग्राम की इनकम आपको चाहिए तो प्रोग्राम पहले कंडक्ट करना पड़ेगा, उसके लिए खर्चा करना पड़ेगा। डेप्रिसिएशन, हमेशा हम पी एंड एल के डेबिट साइड में डालते हैं, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट इज पी एंड एल टाइप ओनली, सो हियर डेप्रिसिएशन। कैंटीन एक्सपेंस, सैलरी एंड टेलीफोन एक्सपेंस, सब्सक्रिप्शन फॉर द न्यूज़पेपर, आपको मैगजीन लेने पड़ेंगे, न्यूज़पेपर लेने पड़ेंगे, जो जो जरूरी चीजें हैं उसका सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ऑडिट फीस, ऑडिट अकाउंट कराने हैं क्योंकि ये ट्रस्ट है, लोगों को विश्वास दिलाना है तो ऑडिट आपको करना ही करना है। ऑनरेरियम टू द सेक्रेटरीज एंड डॉक्टर्स, जो भी यहाँ पे आते हैं वो सेवा देने आते हैं, तो ज्यादा तो पैसा नहीं डिमांड करेंगे, पर फिर भी टोकन मनी वी आर सपोज टू गिव एज अ कर्टसी, नहीं तो वो दोबारा नहीं आएंगे, तो वो जो देते हैं उसे बोलते हैं हम ऑनरेरियम टू सेक्रेटरी एंड डॉक्टर। मेन क्लब एफिलिएशन फंड फीस, हम जो क्लब चला रहे हैं वो हमारा फ्रेंचाइजी है किसी बड़ी क्लब का, तो वो मेन क्लब के साथ हमारा जो एफिलिएशन रखना है उसका जो फीस देना है, ऑल दिस एक्सपेंसेस यू आर गोइंग टू शो ऑन द एक्सपेंस साइड ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। अभी आपके पास है डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस। कई एक्सपेंसेस ऐसे होते हैं, ये भी हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, कि जिसका बेनिफिट हमें लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम मिलेगा, तो उस चीज को हम डायरेक्टली रेवेन्यू एक्सपेंस करके डाल देंगे तो उस पर्टिकुलर साल के लॉसेस तो पक्का है। तो यहाँ पे उसके जिसके हमें लॉन्ग पीरियड बेनिफिट मिलने हैं उसे हम बोलते हैं डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस। सो वैसे एक्सपेंसेस आपको एसेट साइड को दिखाने हैं, जैसे कि कलर वर्क एक्सपेंस, कलरिंग ऑफ द होल बिल्डिंग गोइंग, नॉट अ न्यू, दिस इज द होल ओरिजिनल बिल्डिंग, इट्स अ बिग एक्सपेंस। तो यहाँ पे जो खर्चा होगा वो डिफर्ड रेवेन्यू, हम पार्ट एवरी टाइम ट्रांसफर करेंगे डेबिट साइड ऑफ एक्सपेंस इनकम अकाउंट में, रिमेनिंग रहेगा एसेट में। ग्राउंड लेवलिंग एक्सपेंस, ग्राउंड को मेंटेन करना वो रेवेन्यू है, पर उसे लेवल करके ठीक ठाक रखना वो हमारा डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस है, तो वो जाएगा एसेट साइड ऑफ बैलेंस शीट। तो इस तरह से आपको क्या करना है, आपको ये सारे वर्ड्स की मीनिंग पता होने चाहिए और कौन से वर्ड्स कहाँ जाएंगे वो आपको पता होना चाहिए। नॉन ट्रेडिंग कंसर्न में रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट गोइंग टू बी योर एग्जाम्पल, वी विल लर्न व्हाट इज रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट। तो उसमें आपको जो कि कैश बुक जैसा है तो वो आपका एग्जाम्पल है, उसके नीचे आपको एडजस्टमेंट दी जाएगी और वो एडजस्टमेंट आपको ट्रीट करनी है और उसके बाद आपको फाइनल अकाउंट उसके बनाने हैं। सो नाउ अवर नेक्स्ट स्टेप गोइंग टू बी रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट अंडरस्टैंडिंग, जो कि आपका क्वेश्चन बनेगा, और इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट एंड बैलेंस शीट, जो कि हमने समझ लिया कि भाई कौन सी चीज आप कहाँ पे डालोगे। ठीक है, तो क्लासिफिकेशन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एंड द नोइंग दिस न्यू वर्ड्स रिलेटेड टू दिस चैप्टर। तो आज हमने इतना किया, अभी नेक्स्ट टाइम में हम रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, उसका स्पेसिमेंट मीनिंग कैसे होता है और क्या है, उसके क्या फीचर्स है वो पढ़ेंगे। इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट के भी मीनिंग, कैरेक्टर, उसके फीचर्स को हम पढ़ेंगे। लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करो बेटा, और कमेंट सेक्शन जरूर लिखो कि आपको समझ में आया, ताकि वी कैन फाइंड आउट हाउ वेल वी गो फर्दर। थैंक यू।